अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो जी यहाँ है तकरीबन 6 साढ़े 6 बजे का टाइम और मैंने तकरीबन 1.5 लीटर दूध जो है वो इसके अंदर डाला है पतीले के अंदर और थोड़ा सा दूध अलग निकाला है। इसके अंदर मैं तकरीबन आई थिंक 6 जो है ना ड्राई दूध जो है वो भी इसके अंदर ऐड करके इसको मिक्स करूँगी। अगर ड्राई दूध अगर आपके पास नहीं है तो कंडेंस्ड मिल्क भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है, ठीक है। तो मतलब इससे टेस्ट ज़रा अच्छा आता है, तो मैं इस वजह से मैंने इसके अंदर ये ऐड करके ना इसको मिक्स कर दिया और दूध बॉयल होने के रख दिया। इलायची डाली थी मैंने इसके अंदर और अब 1 कप इसके अंदर चीनी ऐड कर दिया है। अब जो नीडो वाला दूध मिक्स किया है वो भी इसके अंदर ऐड करूँगी और साथ में कटे हुए थोड़े से बादाम वो भी इसके अंदर ऐड करूँगी और दूध जो ऑन किया हुआ है और दूध जब 1.5 लीटर से ज़रा कम हो जाए, आपको मतलब बॉईल होना शुरू हो जाए, थोड़ा सा कम हो रहा है दूध, उसके बाद मेरे पास जो ब्रेड के जो स्लाइस है, अमूमन ऐसा होता है जब हम नाश्ते वगैरह के लिए ब्रेड लेते हैं तो ब्रेड के जो फर्स्ट वाला स्लाइस होता है, ये नीचे वाला जो होते हैं वो अमूमन बच जाते हैं ना। कभी कभी ऐसे स्लाइस भी हो जाता है या बच्चे ऐसे खाते हैं, हाफ बचा के रख लेते हैं, तो उसको वेस्ट ना करें। उन सबको मैंने ले लिया है, जो बचे हुए थे उसके मैंने क्रम्स बना लिया और साथ में इधर दूध जो है वो बॉईल हो रहा है। अब जो क्रम्स मैंने बनाए थे वो थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर मैं ऐड करूँगी और प्रॉपर साथ साथ मिक्स करूँगी, क्योंकि एक साथ अगर आप डालेंगी तो एकदम से ना गुठलियाँ बन जाएंगी। ऐसे थोड़ा थोड़ा आप इसके अंदर ऐड करते रहें और इसको साथ साथ चम्मच चलाते रहें। ये इतने मज़ेदार चीज़ बनेगी, बहुत ज़बरदस्त। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, अमूमन कुछ कुल्फ़िया वाले जो है ना इसी मेथड से कुल्फ़ी बनाते हैं और वो ये नहीं है कि इतना ज़्यादा खोया ऐड करते हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, इसी तरीके से करते हैं और इसका टेस्ट बिल्कुल भी आपको ऐसे आएगा जैसे आप कुल्फ़ा आइसक्रीम लेते हैं ना, ये बिल्कुल भी उसी तरीके से। ये बच्चों की मनपसंद चीज़ समझ बन रही है ना, ये बहुत अच्छी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर बनाइएगा। इसी तरीके से आप इसी मेरे इस मेथड को फॉलो करें और सेम इसी तरीके से अगर आप बनाते हैं तो आपकी भी आइसक्रीम बहुत मज़े की बनने वाली है। और कुल्फ़ा आइसक्रीम अच्छा, साथ साथ चम्मच हिलाना है, ये ना हो कि नीचे लग जाए, थोड़े से छींटे पड़ते हैं, थोड़ा इसका ख्याल रखना है। अच्छा कभी कभी ऐसा होता है मतलब बंदा ने कुछ और करना होता है और दिमाग से ना बात निकल जाती है। अब मुझे डब्बा उठाना था आइसक्रीम वाला, लेकिन मैं ना फ्रिज के पास चली गई, बिल्कुल भूल गई। कभी कभी ऐसा हो जाता है, लेकिन फिर मुझे जहन में आया कि मेरे अंदर ही किचन में डब्बा पड़ा है, फिर मुझे वापस आना पड़ा। तो बस ये तकरीबन इस टाइम ये जो है ना गाढ़ी हो चुकी है मेरे पास। ये जो मैंने दूध और ब्रेड इसके अंदर ऐड किया था और नीडो ऐड किया था इसमें, खुश्क दूध, और ये सारी चीज़ें ज़बरदस्त खीर की तरह बन गई है बिल्कुल भी। तो अब इसको मैंने पानी डाल के ना थोड़ा इसको ठंडा करूँगी ताकि इसकी स्टीम निकल जाए। उसके बाद इसको मैं डब्बे में थोड़े से नीचे बादाम रख के, या आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है जो भी डालना चाहें वो डाल के, इसको डब्बे के अंदर मैं डाल के इसको पूरी रात के लिए जो है फ्रिज में रखूँगी, फ्रीज़र में। मेरे पास ये आइसक्रीम का ही डब्बा पड़ा था, 1-2 दिन पहले ली थी, तो उसी को मैंने यूज़ कर लिया। उसी के अंदर मैंने जो है ना ये बना के ऐड कर लिया है। तो अब ये रख दूँगी फ्रीज़र में पूरी रात के लिए। और उसके बाद असल में मेरी जो बेटी है ना उसको बहुत शौक़ रहता है, ये थोड़े से गर्मियों की कहेगी मम्मा गर्मी आ गई है, गर्मी बहुत हो रही है, मुझे आइसक्रीम लेनी पड़नी है लेनी पड़नी है, इसी तरीके से बोलती है ना।
हाँ जी, नेक्स्ट मॉर्निंग नाश्ते वगैरह से फ्री होने के बाद सब्ज़ियाँ सारी तकरीबन मेरी ख़त्म हुई पड़ी थी, क्योंकि हम लोग विलेज चले गए थे। तो मैंने कहा एक दफ़ा वापस आके ही सारी चीज़ें लूँगी, तो बस सब्ज़ियाँ वगैरह सारी ले आई हूँ, बस अब इनको स्टोर करती हूँ। और टमाटर वगैरह धो के वो भी रखूँगी, आलू भी वॉश करके रखती हूँ, और बाकी प्याज वगैरह सारा अपनी जगह पे। और हरी मिर्चों को भी, ख़ासकर हरी मिर्चें आज मैंने ज़्यादा ली हैं, इनको स्टोर करके रख दूँगी। अक्सर अगर दाल वगैरह भी बनाओ तो हरी मिर्चों की ज़रूरत पड़ती है, तो मैंने कहा जी ज़रा ज़्यादा ले लेती हूँ ताकि इसकी स्टोरेज हो जाए ना। तो खाने में आज मैंने बनाए थे टिंडे शोरबे वाले, और रोटी भी। खाना तो इसका मेरा बन गया है। खाना वगैरह से फ्री होने के बाद बस फिर हरी मिर्ची मैंने धो के रख दी थी, थोड़ी खुश्क हो गई हैं, तो उसके बाद आप देखिए इसी तरीके से मैंने एयर टाइट जार में ना नीचे टिश्यू लगाया है, और उसके बाद सारी मिर्चों को ना इसके अंदर डाल के और अच्छे तरीके से ना बंद करके रख दूँगी। यकीन करें पूरा 2 महीने भी आप रखो ना इसी तरीके से, तो ये इसी तरीके से आपको हरी हरी मिलेंगी ना। ये स्टोर करने का बहुत ज़बरदस्त तरीका है। इस तरह हरा धनिया भी इसी तरीके से आप टिश्यू लगाएं, साथ में उसको रख दें, और ये भी काफ़ी दिन तक चल जाती हैं। पुदीना भी मैं इसी तरीके से इन चीज़ों को, हरी मिर्चें, हरा धनिया और पुदीना खासकर इसी तरीके से लाजमी स्टोर करके रखती हूँ, ताकि किसी भी टाइम इन चीज़ों की ज़रूरत पड़े तो ये मेरे पास पड़ी हो ना। तो बस जी, अब एक और रेसिपी जो मतलब मैंने बनाया है, रेसिपी तो नहीं, खैर मतलब ना इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन बस थोड़ा सा खूबसूरती है इसकी, क्योंकि मैंने इसी तरीके से जैसे चिप्स की तरह आलू कट करते हैं, मैंने इसी तरीके से सारे कट करके और ये स्टिक के अंदर सारे आलू जो है लगा लिए हैं। अभी आप देख सकते हैं साथ साथ मैं इनको लगाती गई हूँ। ये सारी स्टिक्स जो है पोटैटो स्टिक्स बन गई। अब इनकी फिलिंग के लिए क्या है, मैंने तकरीबन 1.5 चम्मच लिए है, साथ में बेसन, और 1 चम्मच ऐड करूँगी मैं इसके अंदर मैदे का, और उसके बाद थोड़ा 1 चम्मच, छोटा खाने वाला चम्मच मैंने इसके अंदर ऐड किया था कॉर्नफ्लोर, ताकि ये जुड़ जाए ना सारी चीज़ें। उसके बाद जैसे नॉर्मली पकोड़े के अंदर सारी स्पाइसेस होते हैं, मैंने वही डाले हैं, यानी सूखा धनिया, मिर्चें, नमक, हल्दी, और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाला था चिकन पाउडर, ज़रा अच्छा टेस्ट के लिए ना। तो इन और पानी डाल के इन सब बैटर को मिक्स करूँगी। तो अब और नेक्स्ट आप देखें कि मैं क्या, ये इसी तरीके से बनाए, बच्चे बड़े खुश होकर खाते हैं। वैसे मौसम भी अच्छा हो रहा था, तो मैंने कहा चले मैं बना लेती हूँ, मेरा भी दिल कर रहा था, मैंने कहा चलो पकोड़े तो बनाती रहती हूँ, आज इस तरीके से जो है ना पोटैटो स्टिक्स बनाती हूँ ना। तो अच्छा, देखने में भी बहुत खूबसूरत लग रहे थे, लेकिन जब खाने में भी ये माशाल्लाह से बहुत टेस्टी लग रहे थे, बहुत ज़्यादा। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसी तरीके से। आइसक्रीम भी, खासकर आइसक्रीम जब आप बनाएंगे उसके बाद आप टेस्ट करेंगे, आप खुद फील करेंगे कि वाकई कुल्फ़ा आइसक्रीम जैसे हम बाहर से कुल्फ़ी लेते हैं और उसका टेस्ट आता है, सेम इसी तरीके से आपकी इस आइसक्रीम का टेस्ट आएगा।
तो जब ये मैंने बनाई ना, अच्छा इसके अंदर मैंने थोड़ी सी काली मिर्च भी ऐड की थी, शायद मैं बताना भूल गई। तो अभी मैं बना रही थी और इज़ा को माशाल्लाह से मेरी बेटी को भूख लग रही थी, तो उसे मैंने उठा के जो है ना 2 स्टिक्स दिए हैं। यकीन करो इतने मतलब उसे पसंद आई हैं ना, इतने अच्छे तरीके से खा रही थी और मुझे बहुत खुशी हुई है। असल में वाकई जब बच्चों के लिए बंदा कोई चीज़ बनाए ना और बच्चे सही से खा लें, तो एक माँ के लिए यही बहुत खुशी होती है कि नहीं, मैंने जो चीज़ भी बनाया ना मेरे बच्चों ने अच्छे से खाई है। तो वाकई बच्चों ने दिलचस्पी सिखाई उनको, मतलब एक थोड़ी सी चेंज थी, है ना, कि चिप्स वगैरह फ्राइज़ वगैरह बना के दे देते हैं। तो इस तरीके से ज़रा उसकी दिलचस्पी बढ़ी है कि मम्मा ने ये क्या बनाया ना, तो केचप लगा के बड़ी मज़े से खा रही हो। अभी मैं दिखाती हूँ आपको, मैंने पूछा उससे जब। अच्छी लग रही है? अच्छी लग रही है। टेस्टी है? टेस्टी है। मिर्ची तो नहीं है ज़्यादा? नहीं है। सच में? मेरी बेटी को पसंद है? हाँ जी, आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए आप लोगों को इसकी लुक को और इसी आइडिया कैसा लगा है। तो वेदर की पोजीशन देखें, मुल्तान में माशाल्लाह से अल्लाह करे मट्टी वाली आंधी ना आए, बाकी खैर है। वैसे मौसम बहुत अच्छा है और मैं भी ज़रा बाहर ईसा के साथ आई हूँ और ईसा मुझे जो है ना बार बार अपनी वॉच दिखा रही है। मैंने कहा अच्छा, उसके बाद कह रही मम्मा मुझे आइसक्रीम जो है ना वो दें, यानी कल की उसकी नज़र थी कि कब ठंडी हो और कब मम्मा देगी। तो बस यहाँ उसको मैं डाल के दे रही हूँ। अभी भी थोड़ी जो है ना, और ऐसा लगता है कि थोड़ी देर और रखूँगी तो मज़ीद जम जाएगी, लेकिन फिर जब वो बार बार मुझसे मांग रही थी तो मैंने कहा चला बेटे मैं आपको डाल देती हूँ। लेकिन माशाल्लाह से टेस्ट बहुत ज़बरदस्त, आप लोग ज़रूर बनाइएगा और मुझे ज़रा लाजमी फीडबैक दीजिएगा। क्या खा रही हो? आइसक्रीम। आइसक्रीम? हाँ। कैसी है? बहुत अच्छी है। लो, जी अब दे मुझे इजाज़त, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।